لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم میرے بھائیو اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت بڑے کام کے لیے آپ ذرا کو جمع کروائے ہیں رمضان کا مبارک مہینہ چل رہا ہے اور رمضان کے مبارک مہینے کے آخری عشرے میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو احتساب کرنے کی توفیق دی بہت بڑی نعمت ہے اتنی بڑی نعمت اتنا بڑا شکر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت جتنی بڑی ہوتی ہے اتنا بڑا شکر ہوتا ہے آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ کی وسلم نے اپنی زندگی میں نو رمضان پائے اور آپ نے نو کے نو رمضان جلدی کے پائے آپ کو سردی کا رمضان نہیں ملا اور آپ کو برسات کا رمضان نہیں ملا اور نو رمضان میں ایک رمضان کے علاوہ آپ صلی اللہ مبارک تعالیٰ کی وسلم نے ہر رمضان میں آپ نے عشر اخیرہ کا اعتکاف کروایا ایک مرتبہ خود مسلحت کی بنیاد پر آپ نے اعتکاف نہیں کیا کچھ مشکورات کے وسائل سے کر کے تو آپ نے اس کی قضا سوال میں فرمائی پھر آپ نے اپنی زندگی میں جتنے بھی رمضان پائے آپ نے ہمیشہ عشر اخیرہ کا اعتکاف فرمایا شب قدر کی تلاش کے لیے اعتکاف کے بہت سارے فضائل آپ جانتے ہیں اب تو آپ چھوٹنے کے قریب ہیں اپنی وقت ایسا فرماتے تھے کہ جس دن اعتکاف ختم ہو جاتے تھے خوشی خوشی نکل جاؤ گھب نہیں کرنے کا یار اعتکاف ختم ہو گیا رمضان ختم ہو گیا جب اللہ تعالیٰ اعتکاف میں بٹھا دے تو خوشی خوشی بیٹھو ختم ہو جاؤ تو خوشی خوشی نکلو ایک دن زیادہ کرو دو دن زیادہ کرو اس میں نہیں جیسے وقت پورا ہو جاؤ نکل جاؤ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے بیٹھا تھا اور اللہ کی رضا کے لیے نکلتا ہوں ایک اعتکاف کرنے والا اتنا بڑا اللہ کی نگاہ میں ہے کہ اگر اعتکاف کرنے والا اگر خالی سوتا بھی ہے تو اس کو سونے پر بھی اجر ملتا ہے ماشاء اللہ ہماری اس مسجد میں آشوریا میں تو پوری پوری رات لوگ جاگتے ہیں قیام کرتے ہیں اللہ کے سامنے نمازیں پڑھتے ہیں مناجات کرتے ہیں اللہ کی دل کی بات کو سنتے ہیں سناتے ہیں قرآن کریم کے حلقے رکھتے ہیں سیکھنے سکھانے کی مستقل تعلیم کا نظام ہے مشورے کے تحت فجر کی نماز کے بعد مجمع اشراق پڑھ کے یا فجر پڑھ کے آرام کرتا ہے یہ آپ کا آرام نہیں ہوتا بلکہ آپ کا آرام ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ میں آپ کا یہ آرام کرنا اجر رکھتا ہے فرشتے آپ کے ثواب کو لکھتے رہتے ہیں آپ کا ایک ایک اجر لکھا جاتا ہے اس کا یقین ہمیں ہونا چاہیے اعتکاف کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اللہ کی چوکھٹ کے سامنے پڑ جانا گر جانا اب میں اللہ کو لینے کے لیے آ رہا ہوں شب قدر کی تلاش میں اکثر لوگ اعتکاف کرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اعتکاف والا شب قدر کو اس طریقے پر تلاش کرے جس طرح ایک انسان اندھیرے میں کوئی قیمتی چیز گم ہوتی ہے تو اس کو تلاش کرتا ہے بل تمیسو ہاں اس کو تلاش کرو اور آپ تو مسجد کے اندر ہی ہیں اللہ کے گھر میں ماشاء اللہ تو آپ کو تو شب قدر مل ہی گئی اتنی بڑی کام اتنا بڑا کام آپ نے صرف دس راتوں کی قربانی دی ہے دس راتوں کی قربانی پر آپ کو کتنے سالوں کی عبادت کا ثواب ملا کبھی آپ نے اس کا تصور نہیں کیا ہے بس اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول کروا اصل کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبولیت ہے ازالی فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ عمل کرنا بہت آسان ہے لیکن اصل اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عمل قبول کروانا مشکل ہے کہ ہمارا اعتکاف رمضان مبارک کے روزے رات کا ہمارا قیام قرآن کی تلاوت جتنے بھی ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادتیں کی ہیں یہ ساری کی ساری اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادتیں اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے
अल्लाह ताला की बारगाह में असल कबूलियत है, काबिलियत नहीं है कि आमाल का अल्लाह की बारगाह में कबूल होना। और आमाल इस वक्त अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल होते हैं जबकि हमारी नीयतें सही होती हैं। आमाल का दारोमदार नीयतों पर है। इन्नमल आमालु बिन्नियात, एहतिकाम के करने के लिए सिर्फ अल्लाह की रजा हो कि मैं अल्लाह तबारक व तआला को राजी करने के लिए मैं बैठा हूँ, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की सुन्नत थी। आप हमेशा सुन्नत मुअक्कदा रमजान के आखिरी अशरे का एहतिकाम फरमाते थे। इन नियतों के साथ अगर आदमी बैठता है तो अल्लाह ताला की तरफ से उसकी तरबियत होती है। तरबियत का मतलब होता है अल्लाह उसको हिदायत का नूर देता है उसके दिल में, ईमान का नूर इंसान की जिंदगी में आता है जो इंसान को रात की खलवतों में, तनहाइयों में गुनाहों से बचाता है और अमल पर खड़ा करता है। आयशा फरमाती है कि आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम कितना रमजान में मुजाहदा फरमाते थे, कितना रमजान के अलावा महीनों में मुजाहदा नहीं करते। कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यजतहिदु फी रमजान मा ला यजतहिदु फी गैरिह। आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम जितना रमजान में मुजाहदा करते थे इबादात में, रातों को अल्लाह के सामने कयाम में, सखावत में, दुआओं में, लंबे लंबे रुकू में, लंबे लंबे सजदे में, लंबे लंबे कायदे में, जितना रमजान में अपने आप को तकदीर में डालते थे इतना रमजान के अलावा महीनों में मुजाहदा नहीं करते। लेकिन जब आखिर अशरा शुरू होता, वही अशर जब आखिर अशरा जैसे ही एंटर होता, शुरू होता, तो आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम को गोया के नई जिंदगी मिली हो। आप अपनी इबादत को बढ़ाते थे, खुद भी जागते थे, अपने घर वालों को जगाते थे। अहिया लैल व एकल अमल, ये खुद भी जागते थे, अपने घर वालों को जगाते थे। खाली जागना मकसूद नहीं होता। हदीस पाक में है कि बहुत से रोजेदार ऐसे हैं जिनको भूखे और प्यासे रहने के सिवा कुछ नहीं मिलता, और बहुत से रातों को जागने वाले भी ऐसे हैं जिनको सिर्फ रातों को जागने के सिवा अल्लाह की बारगाह में कुछ नहीं मिलता। खाली जागना मकसूद नहीं होता। आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम खुद भी जागते थे, अपने घर वालों को जगाते थे, ताकि खुद भी इबादत करते थे, अपने घर के बच्चियों को, अपनी अहलिया को इबादत में लगाते थे। वजद्दव सद्दल लीजन, और आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम इसका तर्जमा है अपनी लुंगी को मजबूत बांधते हैं। इसके दो तर्जमे मुहद्दिसीन ने किए। एक तर्जमा तो ये किया है, जब अखीरी आशरा शुरू होता था तो आप अपनी बीवियों के पास नहीं जाते, अखीरी आशरे में आप बीवियों से अलग थलग रहते हैं अल्लाह ताला की इबादत में। रमजान का मुबारक महीना जो है वो अल्लाह से चिमटने का महीना है। एहतिकाम एहतिकाम ये अल्लाह तबारक व तआला से चिमटने का महीना है। जिस तरह बच्चा माँ से चिमट जाता है, माँ से क्यों चिमटता है उसको पता है, दूध मुझे माँ से मिलेगा, खाना मुझे माँ से मिलेगा, मेरी हर तकलीफ का हल मेरी माँ के पास है। जिस तरह छोटा बच्चा माँ की गोद में चिमट कर अपने हर अरमान की तमन्ना करता है कि मेरे अपने सारे के सारे अरमान, मेरी सारी की सारी तमन्नाएं मेरी माँ से पूरी होगी। एहतिकाम में आने वाला अल्लाह ताला से चिमट जाए कि मुझे अल्लाह को लेने आया हूँ, अल्लाह तबारक व तआला को लेना है मुझे। जब अल्लाह तबारक व तआला मिल जाता है तो इंसान की जिंदगी तब्दील हो जाती है। इसे हज़रत इमाम इलियास साहब रहमतुल्लाह फरमाया करते थे, जिस चीज को रमजान में ज्यादा करोगे वो 11 महीनों में करोगे। और रमजान के आखिरी अशरे में इंसान की जिंदगी को जैसी गुजारता है, रमजान के बाद उसकी जिंदगी की तब्दीली आती है। रमजान के बाद ईद का चांद होते ही पता चलेगा कि तो रमजान का महीना कैसा गुजारा और रमजान का आखिरी अशरा कैसे गुजारा। आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम आखिरी अशरे में अंतक मेहनत फरमाते थे, अपना पूरा जोर दीन की मेहनत में लगाते थे, इबादत में लगाते थे, अल्लाह के सामने रोने में लगाते थे। इतना बड़ा मजमा हमारी मस्जिद में एहतिकाम करता है, शायद हिंदुस्तान की किसी मस्जिद में करता हो। एक मेल निशान में तमिलनाडु में वहाँ 400-500 का मजमा वहाँ एहतिकाम करता है। इसके बाद शायद हमारी ऑस्ट्रेलिया की पत्थर वाली मस्जिद है। इतना बड़ा मजमा शुरू से ही अल्हम्दुलिल्लाह मौतकी होता है अशरे अखीरा में, और अक्सर लोग मशगूल हैं, फैक्ट्रियों के मालिक है, कोई इंसान नौकरी करता है, बिजनेस करता है, तिजारत करता है, अपनी सारी मशगूली को एक तरफ करके अल्लाह ताला को पाने के लिए अल्लाह ताला के घर में आकर इंसान बसेरा करता है, अल्लाह तबारक व ताला उसको मिल जाते हैं। अल्लाह तबारक व ताला को पाने का महीना है,
कि अगर हमने अपनी असर अल्लाह तबारक व ताला की इबादत में सही गुजारा, अल्लाह तबारक व ताला को लेने के लिए सजदे कदर की तलाश के लिए, तो रमज़ान के बाद की हमारी ज़िंदगी में नुमाया फ़र्क दिखेगा। सदर मुनाशा फरीद खान जी रहमा फरमा करते थे, हाजी का हज अल्लाह की बारगाह में कबूल है उसकी अलामत क्या, कि हज करने वाले हाजी का हज अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल उसकी निशानी क्या। तो फरमाई फजल दो निशानियाँ बताई कि हाजी का हज अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल हुआ उसका हज हज मबरूर है। पहली अलामत तो ये बताई कि हज में से वापस आने के बाद वहाँ के मकामात बार बार उसके सामने आते रहे और मकामात को याद करके उसके आंखों में आंसू आते रहे। मुल्तजम याद आवे, सफा मरवा की सही याद आवे, मताब याद आवे कि मक्कतुल मुकर्रमा की यादें, मदीना मुनव्वरा की यादें बार बार उसके दिमाग में आती रहे और याद करके उसके आंखों से आंसू निकलते रहे। यकीन मानो उसका हज अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल हुआ है। और दूसरी बात फरमाए हकीमुल उम्मत ने कि हजबे से आने के बाद उसकी जिंदगी में तब्दीली आ जाए। हज के पहले उसकी जिंदगी जैसी थी, हजबे से आने के बाद उसकी जिंदगी में नुमाया फर्क हो। पहले सिर्फ नमाज की पाबंदी थी, अब सुन्नतों की पाबंदी है, नवाफिल की पाबंदी है, कुरान की तिलावत की पाबंदी है, अल्लाह के दिन की मेहनत की पाबंदी है। आदमी का वजूद दिन ब दिन अल्लाह की तरफ बढ़ रहा है और आदमी का दिल मस्जिद की तरफ, खुदा की तरफ और आखिरत के इस्तेज़ार के साथ आपकी जिंदगी चल रही है। कारोबार में बिजनेस भी करता है, तिजारत भी करता है, मुलाजमत भी करता है, नौकरी करता है, लेकिन उसका दिल का रुख अल्लाह की तरफ है। यकीन मानो उसका हज अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल हो चुका है। इसे एहतिकाफ के बाद हमारी जिंदगी में तब्दीली आ, हमारी जिंदगी में नुमाया फर्क आ। अक्सर नौजवान बैठे माशाल्लाह, नौजवान अक्सर यंग मलिमा है और नौजवान मुस्तकबिल का सितारा होता है, मुस्तकबिल की उम्मीद होती है। अगर यही जवानों का मलिमा अगर अपनी जिंदगी को तब्दील कर दे, इमाम गज़ाली फरमाते रहमतुल्लाह अलैह, अगर किसी कौम का मुस्तकबिल देखना हो ना तो उस कौम के नौजवानों को देख लो कि नौजवानों के दिल का रुख किस तरफ है, दुनिया की तरफ है या आखिरत की तरफ है, अल्लाह की तरफ है या मखलूक की तरफ है, असबाब बनाने वाले की तरफ है असबाब की तरफ है। उसका दिल का रुख जिस तरफ होगा वैसी जिंदगी और वैसा सरमाया बनेगी। इतने बड़े मजमे ने एहतिकाफ किया है, बस अल्लाह तआला हमारी नेकियां कबूल करे। लेकिन जैसे हमारा एहतिकाफ पूरा होगा तो सबने एक ही जगह पर खाया है, एक ही मस्जिद में एहतिकाफ किया है, रमजान का रोजा हर एक ने रखा है, लेकिन हर एक को अलग अलग नफा होगा। जब चांद का रात होगा चांदनी, ईद का जब चांद होगा, हर एक को अलग अलग नफा होगा। भाई नफा अलग अलग क्यों, सबने एक ही किस्म का खाना खाया, एक ही इंसान की बात सुनी है, अल्लाह का जिक्र किया है, लेकिन नफा हर एक को अलग अलग होगा। कि जिसने जिन नियतों के साथ, इखलास के साथ अपने वक्त को वसूल किया होगा रमज़ान में, उसको इतना भी नफा होगा। बहुत बार ऐसा होता है इंसान एहतिकाफ करता है लेकिन एहतिकाफ के साथ मोबाइल नहीं छूटता, लफ्जियात में मशगूल है, बेकार बातों में मशगूल है, फेसबुक पर चल रहा है और खुदा न करे मोबाइलों में आदमी क्या क्या देख रहा है। हर ऐसी चीज जिससे इंसान का अल्लाह के ताल्लुक में कमी आवे, वो तमाम की तमाम चीज़ें जो अल्लाह के जिक्र से रोके और अल्लाह के ताल्लुक के कमी लावे वो गफलत है। और गफलत से अल्लाह तबारक व तआला नहीं मिलता। ये आखिरी असरा अगर आपने सही गुजारा होगा इंशाल्लाह, अभी तो आज 29 रात है, उसके बाद कल एक रात भी आ सकती है, नहीं भी आ सकती, तो 9 रातें या 10 रातें अगर हमने सही गुजरू की होगी, इसलिए इन रातों में अल्लाह तबारक व तआला के सामने तौबा और इस्तिग़फ़ार खूब करें, अल्लाह के सामने तौबा करें, अपनी ज़िंदगी के गुनाह अल्लाह तबारक व तआला के सामने रखें। देखो अल्लाह तबारक व तआला बंदे की मग़फ़िरत इस वक्त करता है, गुनाहों को माफ़ कराने के सिर्फ दो अमल है। एक तो कोई इंसान अपने अल्लाह तबारक व तआला के सामने अपना अमल पेश करे कि अल्लाह मेरा यह अमल मैंने सिर्फ तेरे लिए किया था तो मुझे माफ़ फरमा दे। जब बुखारी शरीफ की हदीस में दलील मिलते हैं कि तीन इंसान जो घर में फंस गए थे और चट्टान आ गई थी, तीनों को निकलना था, तो तीनों ने अल्लाह तआला की बारगाह में अपने अमल पेश किए, तो गार की चट्टान हटते हटते गार का मुंह खुल गया और वो लोग बाहर निकल गए। लेकिन खुदा माफ करे, हमारा तो कोई अमल ऐसा नहीं है जो हम अल्लाह तआला की बारगाह में पेश कर सके, हम तो बिल्कुल गुनहगार हैं। तो फिर क्या करें, हम अल्लाह तबारक व तआला के सामने मुजरिम बन जाए, कि अल्लाह तआला हमको तेरे सामने मुजरिम, इकरार करें, मुजरिम अल्लाह के सामने गुनाहों का इकरार करें,
अगर कोई गुनहगार बंदा अल्लाह के सामने तौबा करता है तो अल्लाह पाक तीन मरतबा लबैक कहता है। एक बार अल्लाह करे जब मूसा अलैहि सलाम ने पूछा अल्लाह ताला, जब कोई तेरा बंदा तेरे सामने तौबा करता है और यूं कहता है या रब या रब या रब, तो आप जवाब क्या देते हैं? तो अल्लाह फरमाते हैं मैं लबैक कहता हूं, मैं हाजिर हूं, मेरे बंदे में हाजिर हूं। नेक बंदा अल्लाह तबारक व तआला का फरमाबरदार बंदा जब अल्लाह के सामने तौबा करता है तो अल्लाह उसके सामने कहते लबैक अब्दी, मेरे बंदे में हाजिर हूं। लेकिन कोई गुनहगार बंदा अल्लाह के सामने आजिजी करता है और अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाता है, रोता है, तो अल्लाह फरमाते लबैक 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 अब्दी, मेरे बंदे में तेरी खिदमत में हाजिर हूं। तीन मरतबा अल्लाह तआला लबैक कहते हैं। अगर मूसा अलैहि सलाम का अल्लाह तबारक व तआला ये तो इंसान के खिलाफ है, ये तो अल्लाह तआला आपका नेक बंदा है। मूसा अलैहि सलाम कलीमुल्लाह थे, उदुल अज़्मत पैगंबर ने अल्लाह करे मूसा अलैहि सलाम अल्लाह तआला से हम कलामी किया करते थे। और कुरान करीम के 28 पारे में अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहि सलाम का जिक्र किया है कुरान करीम में। अल्लाह ने क्या अजीब जवाब दिया, मेरे बंदे मूसा मेरे नबी ईसा के खिलाफ नहीं है। जब मेरा कोई नेक बंदा जब मेरे सामने तौबा करता है तो उसको तौबा करते वक्त उसके जहन में अपनी नेकी भी होती है कि मैंने ये नेकी की है, ये नेकी की है, ये नेकी की है अल्लाह को राजी करने की। लेकिन मेरा गुनहगार बंदा जब मेरे सामने तौबा करता है तो उसको मेरे रहमत के सिवा उसके सामने कुछ नहीं होता, सिर्फ मेरी रहमत होती है कि मेरा बंदा मुझे माफ करेगा। मैं फौरन मेरे बंदे के सामने हाजिर हो जाता। एक उमरा करने वाला मुअत्तमिर और एक हज करने वाला हाजी जब इहराम खान कर जाता है तो खुद लबैक कहता है, लबैक अल्लाहुम्मा लबैक, अल्लाह मैं आ चुका हूँ, मैं आ चुका हूँ। या जब बंदा तौबा करता है कि मेरा अल्लाह कहता लबैक, मेरे बंदे में आ चुका हूँ। अभी अल्लाह तबारक व तआला के दर खुले हुए हैं, अल्लाह तआला पहले आसमान पर है, जन्नत के दरवाजे खुले हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद हैं। शयातीन को अल्लाह ने कैद करके समंदर में डाल दिया है, जहन्नम के दरवाजे बंद हैं, हिदायत के दरवाजे खुले हैं, रहमत के दरवाजे खुले हैं। ऐसी फिजा में हमने एहतिकाफ किया है, जितना लुटना भी इतना लुट लो, मगर ईद के चांद के बाद पछतावे के सिवा कुछ नहीं है। एक एक घड़ी बड़ी मिलती है। अभी आपका कनेक्शन अल्लाह से बड़ा मजबूत हो गया है, आपका ताल्लुक अल्लाह से मजबूत हो चुका है। वइदा सअलक इबादी अन्नी फइन्नी करीब, मेरे बंदे में तुझसे बिल्कुल करीब हूँ, बिल्कुल करीब हूँ। तो बंदा हम अल्लाह तबारक व तआला का बंदा बन के जिंदगी गुजारे, अल्लाह गुनाहों को माफ करता है। एक गुनहगार मदीना मुनव्वरा का हुजूर की खिदमत में आया और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के सामने रोने लगा, चिल्लाने लगा और कहने लगा, वा गुनूबा वा गुनूबा वा गुनूबा, हाय मेरे गुनाह, हाय मेरे गुनाह, मेरी तो जिंदगी बर्बाद हो गई। रोता रोता हुजूर की खिदमत में पहुंचा तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने उसको तसल्ली दी, भाई तेरा गुनाह छोटा है, अल्लाह तो बड़ा है, मैं जो दुआ पढ़ा था वो दुआ तू पढ़, अल्लाहुम्मा मग़फिरतुका अवसअ मिन ज़ुनूबी व रहमतुका अरजा इंदी मिन अबली, यानी तेरी मग़फिरत मेरे गुनाहों से बहुत वसी है, मेरे गुनाह छोटे हैं, तेरी मग़फिरत बड़ी है और तेरी रहमत मेरे अमल से ज्यादा बड़ी है। ये दुआ पढ़, अल्लाह के नबी उसको दुआ पढ़ा रहे, अल्लाहुम्मा मग़फिरतुका अवसअ मिन ज़ुनूबी वरहमतुका अरजा इंदी मिन अमली। ये दुआ उस गुनहगार नौजवान को तीन मरतबा पढ़ाई, फिर आपने फरमाया अब घर चला जाओ, अल्लाह ने तेरे सारे गुनाहों को माफ कर दिया। अल्लाह तआला पहले आसमान पर, जब बंदा अल्लाह से तौबा करता है, हदीस पाक में है गुनाहों से तौबा करने वाला तो ऐसा है जैसे उसने गुनाह ही न किए हो, अत्तायबु मिन अज़्ज़ब कमल्ला ज़म्बला, अल्लाह तबारक व तआला माफ करने से नहीं थकता तो हम अल्लाह से तौबा करने में क्यों थकें। जैसा रमजान की इबादत को थक थक के करनी है कि थक थक के इबादत करे और इबादत कर कर के थके, अल्लाह तबारक व तआला को बंदे की थकन पसंद है कि बंदा अल्लाह के सामने दुआ में थके, इबादत में थके। आयशा फरमाती है आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम जब इतिका में होते थे पूरी पूरी रात अल्लाह के सामने इतनी लंबी लंबी मुनाजात करते थे, इतना लंबा क़याम करते थे, इतनी लंबी लंबी नमाजें पढ़ते थे कि मैं अल्लाह के नबी की नमाज के क़याम को देखकर मैं रो पड़ती थी, अपने आप को थकाते थे। इतने बड़े नबी और इतना बड़ा थकाने के बाद भी अल्लाह के नबी की ज़बान पर क्या निकला था, मा अमलना तो हक का इबादत है, ये अल्लाह जैसी तेरी इबादत का हक था वैसी इबादत उससे भी हुई, मा अरफना का हक का मारिफत है,
लेकिन तेरी मारिफत का जैसा हक तब ऐसी मुझसे मारिफत नहीं हुई। बंदा अल्लाह के सामने बंदा बंदा है, बड़ाई अल्लाह को पसंद नहीं है। बड़ा तो कौन है? अल्लाह है। हसन बसरी फरमाते रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह बड़ा है। इस अल्लाह ने कुरान करीम में सबसे पहले अपनी तारीफ कुरान करीम को शुरू फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए। बड़ा तो अल्लाह है। बंदा तकब्बुर करे अल्लाह को पसंद नहीं है। इतनी सारी इबादत करके अल्लाह कबूल करे असल है। देखो कभी कभी अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में ताल का दरवाजा खुलता है, कबूलियत का दरवाजा नहीं खुलता। सुत्ता ने सोनी फरमाते थे ताल का दरवाजा खुल गया, कहते का पे बैठ गए, इबादत की तौफीक हो गई, तरावी पढ़ी, कयाम किया अल्लाह के सामने, मुनादात की, रमजान का रोजा रखा, कुरान की तिलावतें की, अल्लाह के सामने जिक्र किया घंटों घंटों, इबादत का दरवाजा अल्लाह ने खोला, लेकिन कबूलियत का दरवाजा नहीं खोला कि अल्लाह ने तुम्हारी इबादत की बारगाह में कबूल नहीं की। हम अल्लाह ताला से छोटे मन की दुआ करें अल्लाह को हमारी इबादत को कबूल कर ले, और ऐसी पर इबादत नहीं हम अल्लाह की बारगाह के सामने पेश करें। हर अमल में रिया है, हर अमल हमारा सुन्नत से हटा हुआ है, इससे बंदा इकरारे मुजरिम बन जाता। अंबिया अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के सामने छोटे बन जाते थे, छोटे बन जाते थे, हर बात में यूं फरमाते तो अल्लाह का फजल के मेरे रब का फजल के मैं कुछ नहीं कर सकता। और अल्लाह तबारक व तआला को बंदे का शुक्र पसंद है कि मेरा बंदा मेरी नियामतों के बाद शुक्र करे। देखो अल्लाह तबारक व तआला की जात शकूर है, और शकूर किसको बोलते हैं? अल्लाह ताला बंदे के थोड़े अमल पर राजी हो जाता है। 10 दिन का हमने एहतिकाफ किया सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए, और 10 दिन के एहतिकाफ के करने पर मेरा अल्लाह जिंदगी के गुनाहों को माफ कर लेता है, और जिंदगी के फैसले अल्लाह ताला हमारे अच्छे कर लेता है। एक बार एक इंसान का इंतकाल हुआ, तफसीर कबीर में लिखा इमाम राज़ी ने, इंतकाल के बाद जब उसके आमाल को आमाल नामे में तोला गया तो सारी जिंदगी गुनाहों में गुजरी थी, तो जो गुनाह का जो तराजू था वो तराजू झुक गया और नेकी का तराजू ऊपर हो गया। बहुत परेशान था, आज वो जहन्नम में जा रहा थे, मेरे सारे के सारे गुनाह, सारे के सारे गुनाह मेरे सामने आ गए और तराजू में आ गए, और नेकी एक भी नहीं। अचानक एक पर्ची आई, पर्ची, और एक पर्ची नेकी के तराजू में आकर गिर गई और नेकी का तराजू का पलटा झुक गया। अल्लाह तबारक व तआला, ये कौन सी पर्ची है? मैं तो गुनहगार था, जिंदगी मैंने गुनाहों में गुजारी, तेरी नाफरमानी में गुजारी, ये पर्ची में ऐसी कौन सी चीज है जिससे तराजू नेकी वाला झुक गया? तो आवाज है कि मेरे बंदे, तेरे दोस्त का इंतकाल हुआ था तो उसके जनाजे में गया था, और तूने वहां जाने के बाद इखलास से तेरी मगफिरत की अपने दोस्त के बारे में दुआ की थी, और तूने कब्र में 3 मरतबा मुट्ठी भर के मिट्टी डाली थी। यह अमल हमारी बारगाह में इतना पसंद आया, इस अमल की बरकत से हमने तेरे सारे गुनाहों को माफ कर दिया। ये तबारक व तआला की सिफत है शकूर, के थोड़े अमल पर अल्लाह राजी हो जाए उसको शकूर बोलते हैं। शादी से पाप में जब बंदा दुनिया में कम रोजी पर राजी हो जाएगा तो अल्लाह तआला आखिरत में कम अमल पर राजी हो जाएगा। इसलिए कि हमने जितनी अखीर असरे में अल्लाह तआला की इबादत की है, ये वैसे अल्लाह तआला की इबादत अल्लाह की बारगाह में कबूल हुई कि नहीं हुई, उसकी अलामत रमजान के बाद पता चलेगी। रमजान के बाद हमारी जिंदगी में चैन चाहे चले आया, नमाजों की पाबंदी हुई, सफे गुलाब की पाबंदी हुई, तकबीर गुलाब की पाबंदी हुई, पहले मेरी जबान पर गाली होती थी, मेरी जबान पर अल्लाह का जिक्र आया, मैं 24 घंटे मोबाइल का आदि था। रमजान के मुबारक महीने में अशरे अखीरा के एहतिकाफ के करने के बाद अब मेरी जिंदगी का मामूल कुरान करीम की तिलावत का बन गया। मेरे मेरा दिल दुआ में नहीं लगता था, अब मेरा घंटों घंटों मेरा दिल अल्लाह की अल्लाह के सामने रोने में लगता है, दुआ में लगता है। यकीन मानो अल्लाह ने हमारे रमजान के रोजे भी कबूल कर लिए, हमारे रात का कयाम भी कबूल कर लिया, और हमारे अखीर आखिरी का एहतिकाफ भी अल्लाह ने अपनी बारगाह में कबूल कर लिया। इसलिए एहतिकाफ में आने के बाद आपके लगबिया से बचे। कुरान करीम में अल्लाह ने फरमाया कद अफलहल मुमिनून, ईमान वाले कामयाब हो गए, इनके बहुत सारे सिफात बयान करने की सिफत लिखी है। वल्लजीन हुम अनिल लगवी मुअरिदून, के लायानी बातों से अपने आप को बचाना। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अबू दर्र गिफारी बैठे एहतिकाफ में, अबू दर्र गिफारी को आपने नसीहत फरमाया, अबू दर्र गिफारी जितना हो सके अपने आप को खामोश रखना, अपनी खामोशी को लंबी कर लेना, खामोश रहना। अगर जबान से बोलना है तो अल्लाह को बोलना है, अल्लाह के जिक्र को करना है, कुरान की तिलावत करनी है, दुनिया की कोई बात हमारी जबान से नहीं निकले।
लोग अल्लाह के रास्ते में चार मीनों में जाते हैं, चिल्लों में जाते हैं, अल्लाह वालों की सोहबत में खानकाहों में जाते हैं, अल्लाह के घर में हज में जाते हैं, लेकिन वापस आने के बाद जिंदगी में कोई फर्क नहीं आता। वजह क्या बनती है कि अपने वक्त को सही नहीं गुजारते। कि बैतुल्लाह के जाने के बाद भी इंसान अल्लाह की नाफरमानी वाले अमल करता है तो वापस आने के बाद जैसा था वैसा नहीं, बल्कि पहली जिंदगी से भी ज्यादा इंसान बिगड़ के उम्मत के सामने उभर के आता है। लोगों के हकूक को लूटने वाला होता है, माँ बाप को तकलीफ पहुंचाने वाला होता है, पड़ोसी के हकूक को तोड़ने वाला होता है। ये क्यों होता है? तो उसने अमल करने के वक्त में अमल को सही नहीं किया, बल्कि अमल को बिगाड़ा। आप बड़े खुशकिस्मत माशाल्लाह आपके इतिका को कबूल करें। अखीर असरा चल रहा है, अहमदाबाद की गर्मी कितनी खतरनाक है और गर्मी के मौसम में आपने यहाँ आपने पूरा दिन गुजारा, पूरी रातें गुजारी, इबादत में गुजारी, बस अल्लाह राजी हो जाए और अल्लाह ताला हमारे सारे के सारे आमाल को अपनी बारगाह में कबूल करे। अल्लाह ताला बड़े मगफिरत करने वाले रब है, इसलिए हमारे सामने अल्लाह की सिफतें वो हो जो रहमान है रहीम है। अल्लाह ने कुरान करीम में कहा है एक बार मेरे हवाल गए थे हजरत मौलाना कबूल दरवाजा की खानका में, पेशा अल्लाह वाले लेस्टर से आए हुए थे, हजरत के खलीफा थे, कुरान करीम पढ़ते थे तो कुरान करीम पढ़ते पढ़ते साहिब पर पहुंचे के अधिकार में थे। नबी रिबा की अंदी अदल गफूर रहीम, कि मेरे बंदों को बता दो मैं कितना मगफिरत करने वाला रब हूँ और मैं कितना रहम करने वाला रब हूँ। मेरे बंदों को बता दो कि मैं रहम करने वाला हूँ, बंदा कितना भी गुनाह करे। बल्कि अल्लाह पाक फरमाए हदीस कुदसी में, मेरे बंदे लौ बलग ज़ुनूबक अनान अस्समा, अगर बंदा गुनाह करते करते उसके गुनाह आसमान के किनारों तक पहुंच जाए, कहां तक पहुंच जाए? देखो इंसान इतने गुनाह करता है, कोई नहीं करता कि पूरी जमीन का खला बन जावे और उसके गुनाह आसमान के किनारे तक पहुंच जावे। फिर अल्लाह का बंदा दिल की गहराइयों के साथ अल्लाह के सामने इस्तिगफार करे, मेरा अल्लाह फरमान उसके सारे गुनाहों को माफ कर दूंगा और उसकी मुझे कोई परवाह नहीं। इतने बड़ा अल्लाह से मेरा और आपका वास्ता है। ऐ ईमान वालों, तुम अल्लाह की रहमत से मायूस मत हो। इन्नल्लाह यग़फिरु ज़ुनूबा जमीअ, अल्लाह तो बंदे के सारे गुनाहों को माफ करने वाला है। उस अल्लाह के लिए हम यहाँ बैठे हैं, इसलिए बैठे कि हमारा परवरदिगार हमसे राजी हो जाए। बस जिंदगी में हमने जो भी गुनाह किए हो, खलबतों में जलबतों में, एक एक गुनाह को याद करके अल्लाह के सामने रोना अल्लाह के सामने शर्माने का नहीं, अल्लाह के सामने शर्माने का नहीं, अल्लाह बंदे से बड़ा खुश होता है। अरमले बैत का फरमाते हैं, बंदा जो भी अल्लाह की बारगाह में दुआ करता है, अल्लाह बंदे की हर दुआ को कबूल करता है। हम अल्लाह के सामने दुआओं का एहतमाम करें और अल्लाह की निगाह में सबसे जरा इकराम दुआ वाले का होता है। दुआ अल्लाह ताला की बारगाह में या तो मकबूल होगी या तो महफूज होगी, मरदूद नहीं होगी। अल्लाह दुआ को रद्द नहीं करता। कबूलियत का वक्त होगा अपने दुआ को अल्लाह फौरन कबूल कर लेगा, कबूलियत का वक्त नहीं होगा तो अल्लाह ताला आपकी दुआओं को अपनी बारगाह में महफूज करेगा, हिफाजत से रखेगा। जब भी जरूरत पड़ेगी कबूलियत की अल्लाह कबूल करके बताएगा, लेकिन अल्लाह अपने बंदे की दुआओं को रद्द नहीं करता। इसलिए आदमी अल्लाह से दूर लगाकर दुआ करे, इस यकीन के साथ दुआ करे कि मेरे अल्लाह ने दुआ मांगने का हुक्म दिया है और कबूल करने का वादा किया है। हमारे पास यूसुफ अलैहि सलाम की तरह हुस्न जमाल नहीं है तो कम से कम याकूब अलैहि सलाम की तरह रोना धोना हो जाए। याकूब अलैहि सलाम के सारे जो काम बनेंगे वो रोने और धोने की बुनियाद पर बनेंगे। याकूब अलैहि सलाम का रोने की वजह से उनका बेटा उनको मिल गया, उनकी आंखों की बिनाई रोते रोते चली गई थी, लेकिन रोते रोते अल्लाह ने उनकी बिनाई को वापस कर दिया और अपने बेटे से अल्लाह ने उनको मिला दिया। तो हम यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरह हमारे पर हुस्न जमाल नहीं, कमाल नहीं, तो कम से कम याकूब अलैहिस्सलाम की तरह हमारा रोना धोना हो जाए, हम अल्लाह के सामने रोने धोने वाले बन जाए। आपने देखा हमारे घर के बच्चे जब लाए, देखो दुआ ने अल्लाह के अर्श का रास्ता देखा हुआ है। दुआ जैसे हम दुआ करते हैं, दुआ अल्लाह के अर्श के पास पहुंच जाती है। दुआ ने अल्लाह के अर्श का रास्ता देखा हुआ है। हमारे घर पर लाइट चली जाती है, हमारे मोहल्ले में जो सुतून पर जो होती लाइटें, अगर लाइट चली जाती है तो हमारे घर के बच्चे अंधेरे में कूदते कूदते हमारे घरों पर आ जाते हैं। उनको तकलीफ नहीं होती क्योंकि उन्होंने घरों के रास्ते देखे हुए हैं। देखे हुए ना, अंधेरे में बच्चे आ जाते हैं। इस तरीके पर दुआ ने अल्लाह का घर देखा हुआ है, कबूलियत की जगह देखी हुई है। बंदा जो भी दुआ करता है वो दुआ अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल होता है। माशाल्लाह, एक तो अल्लाह के सामने तौबा करना है, एक हदीस पाक सुना कर बात को खत्म करता हूँ।
एक बार अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद से बाहर निकले तो एक सहाबी की मुलाकात रास्ते में हुई, उकबा इब्न हाबीब। उकबा इब्न हाबीब ने हुजूर से पूछा, एक सवाल किया, मन नजा, कि अल्लाह के नबी नजा क्या है? मैं चाहता हूँ कि मेरी दुनिया बने, मेरी आखिरत बने। दुनिया के अंदर भी हर एक इंसान चाहता है दुनिया और आखिरत की कामयाबी, कोई चाहता ही नहीं चाहता, हर एक इंसान की तमन्ना है कि मुझे दुनिया के अंदर भी मिले कामयाबी और मेरी आखिरत भी बने। ये सवाल किया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने तीन बातें फरमाई कि उकबा, अगर तीन बातों पर अगर तू अमल कर ले तो तेरी दुनिया भी बनेगी और तेरी आखिरत भी बनेगी। अल्लाह तुझे खुशगवार जिंदगी अता फरमाएगा दुनिया में और आखिरत में अल्लाह पाक तुझे जन्नत देगा। पहली बात फरमाई उकबा, तुझे दुनिया की जिंदगी गुजारनी है, दोस्तों के साथ भी रहना है, रिश्तेदारों के साथ भी रहना है, भाइयों के साथ भी रहना है, रिश्तेदारों के साथ भी रहना है। तुझे दुनिया में जिसके साथ भी तेरा ताल्लुक हो, हमेशा इस बात का ख्याल करना, अपनी जबान को काबू में रखना। अब लिख अलैका लिसान, एक पहली नसीहत फरमाई आपने बहुत बड़े सहाबी को, उकबा इब्न हाबीब अल्लाह के नबी के बड़े सहाबी हैं रज़ी अल्लाह अन्हु। उकबा अपनी जबान को संभालना, एहतिकाम करते करते बार-बार जुबान से इंसान ऐसी बातें निकाल देता है कि इंसान की सारी नेकियां बर्बाद हो जाती है। किसी की गिबत कर ली, किसी को ताना दे दिया, किसी के राज को हमने मस्जिद में एहतिकाम की हालत में खोल दिया, ये बड़े बड़े कबीरा गुनाह है और देखो गुनाहों में लज्जत है, गुनाहों में लज्जत है। इंसान को नेकी करने में बोझ लगता है, गुनाह करने में मजा आता है, सबके ईमान कमजोर है। इस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोमिन की निशानी बताई कि मोमिन की निशानी क्या है, कि ईमान की निशानी और मोमिन की निशानी बताई, इला सर्रत का हसनत होगा वही इला साहत का सैयद का फाल कहूंगी, कि नेकी करके खुशी हो और गुनाह करके रग लो, समझ तो मोमिन बन चुका, तेरा ईमान काबिल हो चुका। जो पक्का मोमिन होगा उसको नेकी करके खुशी होगी और गुनाह करके तकलीफ होगी। ईमान कमजोर होगा तो उल्टा होगा, जिस रकात तरावी पढ़ना बोझ लगेगा, तहज्जुद पढ़ना बोझ लगेगा, गर्मी के मौसम के रोजे रखना बोझ लगेगा, कि नेकी करने में बोझ पड़ेगा और गुनाह करने में मजा आएगा, समझो हमारा ईमान कमजोर है। अच्छा नसीहत फरमाई भाई, क्या फरमाई? अपने काले निशान अपनी जुबान को काबू में रखना। दूसरी बात फरमाई खाना छोड़िया वालों के लिए है, जानते हो यहाँ का माहौल माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, आपको तो सुबह में फजर के वक्त आपके गलियों में ऐसा लगता है जैसे अभी सूरज तुलू हुआ है। क्या हुआ है? हाँ की इतनी गलियां है ना, ऐसा लगता है कि अभी सूरज, रात को चार बजे की बात कर रहा हूँ, कोई एक्टिवा ऐसी खाली नहीं होती जहाँ पर कोई इंसान नहीं बैठा हो, एक एक्टिवा पर तीन तीन चार चार हर गली में नौजवान पूरी पूरी रात बैठते हैं। दूसरी नसीहत फरमाई कि उकबा जितना हो सके अपना अक्सर वक्त को घरों में गुजारा, बहुत बड़े फितरों से बच जाएगा। कहाँ गुजरने का? अपना अक्सर वक्त कहाँ गुजरने का है? अपने घर में गुजारना। वल यसा कबई तुम अपना अक्सर वक्त घरों में गुजारना, बड़े बड़े फितरों से बच जाएगा। सबसे बेहतर जगह खुदा का घर मस्जिद है, सबसे बदतरीन जगह बाजार है। एक यहूदी के बहुत बड़े आलिम ने बुजुर्ग को पूछा, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम अय्युल बिलाद खैर, सबसे बेहतर जगह कौन सी है? तो मेरे नबी ने कहा मुझे पता नहीं, मैं जिब्राइल अमीन को पूछूंगा। जिब्राइल आए, जिब्राइल को हुजूर ने पूछा, जिब्राइल अय्युल बिलाद खैर, सबसे बेहतर टुकड़ा जमीन कौन सा है? जिब्राइल ने फरमाया मुझे पता नहीं, मैं अल्लाह को जाकर पूछूंगा। अल्लाह तबारक व तआला को पूछने के बना करता या रसूल अल्लाह, आज मैं रब्बुल आलमीन से इतना करीब हुआ इतना मैं करीब कभी नहीं हुआ, और मैंने अपने अल्लाह से पूछा तो मेरे अल्लाह ने जवाब दिया, खैरुल बिलाद इलल्लाह की मसाजिदुहा, अल्लाह की निगाह में सबसे बेहतर टुकड़ा अल्लाह के घर मसाजिद है। अच्छा पूछा क्या था, बेहतर टुकड़ा कौन सा है? अल्लाह ने खराब टुकड़ा भी सामने बता दिया और यूं कहा सबसे बेहतर टुकड़ा अल्लाह का घर मस्जिद है, वअबहदुल बिलाद इलल्लाह की अस्वाकुहा, और सबसे बदतरीन टुकड़ा अल्लाह की निगाह में मार्केट और बाजार है। तो आपने फरमाया उकबा अगर तुम दुनिया में नजात चाहते हो तो वली यसा कबई तुम घर बाजार मस्जिद, ये मोमिन की सिफत होनी चाहिए, घर मस्जिद और अपना जहां कारोबार है, बिजनेस करने जाता है, तिजारत करने जाता है,
मार्केट से घर, घर से मस्जिद, मुस्तकिल लासमुर तबाद ईशा, ईशा की नमाज के बाद किस्सा कहानियां करना उलमा ने नामुनासिब लिखा है, मकरूह लिखा है। पेशा के बाद इबादत के बगैर इस तरीके पर खाली जागना, लंबी मजलिस से करना ये मुनासिब नहीं है। अल्लाह ने रात को सोने के लिए बनाई है, रातों को जल्दी सो जाओ, सुबह में जल्दी उड़ जाओ। जो अल्लाह के नाफरमान बंदे होते हैं ना, ये पूरी पूरी रात जागते हैं। जब तहज्जुद का वक्त होता है, अल्लाह के नेक बंदों के सालिहीन के उठने का वक्त होता है, तो अल्लाह उस गुनहगार को सुना के तब सो जा, मैं तेरा चेहरा भी देखना नहीं चाहता। अल्लाह उसको इस वक्त सुनाता है और अपने नेक बंदों को जगाता है, अपने नेक बंदों को रब्बुल आलमीन जगाता है। दूसरी बात फरमाई, अपने जितना हो सके अपने घर पर ज्यादा रहना। और तीसरी बात फरमाई, उकबा, अगर तुम दुनिया और आखिरत में निजात चाहते हो तो वब की आला खतियती, अपने गुनाहों को याद करके हमेशा रोते रहना। ये तीन सिफात तुम्हारी जिंदगी में आ जाएगी, अल्लाह तआला तुमको दुनिया के अंदर भी कामयाब करेगा और आखिरत के अंदर भी अल्लाह पाक तुम्हें कामयाब करेगा। तो उसकी फिक्र करेंगे इंशाल्लाह कि हमारे सारा नौजवानों का मजमा माशाल्लाह बड़े कीमती नौजवान हैं। आपकी जवानी अल्लाह की बारगाह में कबूल है, आपके रुको अल्लाह को कबूल है, आपके सजदे अल्लाह की बारगाह में कबूल है। बिल्कुल नौजवान यंग लड़के माशाल्लाह, आपने अपनी जवानी के ख्वाहिशात के बावजूद अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द किया, अल्लाह के हवाले किया, अपने दुनिया के कामकाज को आपने आगे पीछे किया। बस अल्लाह तआला आपके अकीदा को कबूल फरमाए। ईद की रात सामने आ रही है, लेने जायजा इस वक्त भी हमारे हर बात होती है माशाल्लाह। इस वक्त भी आपका वक्त, बल्कि यहाँ तो मैंने सुना है कि बच्चे लेने जायजा में अकीदा वाले रात को बयान करने के बाद फिर घर पर जाते हैं सुनने के बाद। बड़ी अच्छी चीज है, अल्लाह ने आपको दिल में जज़्बा दिया। अल्लाह के ताल्लुक की बात है, अगर ताल्लुक अल्लाह का अलग होता तो आदमी एक मिनट नहीं बैठा। आपने देखा दो बूढ़े मस्जिद में नमाज पढ़ते, दोनों ने कुर्सी पर नमाज पढ़ी, दो बूढ़ों ने कुर्सी पर, ये कुर्सी पर नमाज क्यों पढ़ी, पैरों में ताकत नहीं। बाहर निकले रास्ते में, ऑस्ट्रेलिया के बाहर देखा, कोई इंसान अमरीका से आया, उनका दोस्त पुराना मिल गया, उनके साथ बातें हुई, बात एक घंटा हो गया। अरे बूढ़े भैया, तुम तो अभी बैठ कर नमाज पढ़ी है, तुमने चार रखा यार, खड़े खड़े तुमने एक घंटा। अरे यार मेरा पुराना दोस्त है, पता ही चला नहीं कब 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 तक गुजरा कि उसका उससे कॉन्टेक्ट है, उसके उससे ताल्लुक है। आपके पास किसी का फोन आता है, फोन जिसका ताल्लुक नहीं होता उसका फोन ही नहीं उठाते या कम उठाते हैं या बात जल्दी पूरी करके खत्म। और जिसका रिलेशन होता है उसका फोन दो दो घंटा चलता है, तीन तीन घंटा चलता है, क्योंकि उससे ताल्लुक है। खुदा करे मेरा और आपका ताल्लुक अल्लाह से मजबूत हो जाए। कानू कलीलम मिन अल्लैल मा यहजउन वबिल असहारि हुम यस्तगफिरून, अल्लाह तआला के नेक बंदों की सिफात अल्लाह ने कुरान में बयान फरमाई। वो रातों को कम सोते हैं और जब सुबह सहरी के वक्त उठते हैं तो अल्लाह के सामने के गुनाहों का इस्तिगफार करते हैं। तकजाफा जुरूहुम अनिल मदाजिरि यदउन रब्बहुम खौफन वतमअ, कहां गए वो नौजवान जिनके पहलू बिस्तरों से जुदा रहते हैं और बिल्कुल एयर कंडीशन कमरे में सोया है गर्मी के मौसम में। जैसे सुबह सहरी का वक्त होता है तहज्जुद का, बिस्तर को छोड़ देता है, अल्लाह के सामने खड़ा हो जाता है और वुजू करके दो रकात पढ़ के अल्लाह को मनाता है। वो नौजवान अल्लाह की बारगाह में कितना मकबूल है। भयो गुना में परेशान हो जाओगे, नेकी में सुकून है, गुना में बेसुकूनी है। इंसान कोई इंसान गुना करे गुना और गुना करते करते सुकून की तलाश करे वो इंटरनेशनल बेवकूफ है। कौन सा बेवकूफ, कौन सा बेवकूफ है, इंटरनेशनल। एक इंसान समंदर की तह में आग को तलाश करे, समंदर की तह में आग को निकालने जाए, उसको क्या समझोगे ऐसा बेवकूफ है कि समंदर की तह में आग मिल सकती है। जिस तरह समंदर की तह में आग का मिलना नामुमकिन है, अल्लाह की कसम गुनाहों में सुकून का मिलना नामुमकिन है। सुकून तो अल्लाह की याद से मिलता है, सुकून तो अल्लाह की जिक्र से मिलता है। अभी आपके दिल में कितना सुकून होगा, जैसे इफ्तारी करीब होगी दिल भी खुश हो जाएगा, चेहरा भी खुश हो जाएगा। एक ठंडे शरबत का ग्लास इंसान के दिल को खुश कर लेता है, वो इफ्तारी की खुशी अल्लाह रब्बुल आलमीन देता है। गला खुश करे, जबान खुश करे, अल्लाह की इबादत की है और इफ्तारी में घड़ी घड़ी का इंतजार है। दिल दुआ में नहीं लगता, दिल दस्तरखान पर लगता है और ऐसे वक्त में दुआ अल्लाह की बारगाह में कबूल। मेरे बंदे सारी नियामतों को छोड़कर मेरी तरफ मुतवज्जे हो जा, इफ्तारी के वक्त की दुआ कबूल होती है। इफ्तारी का वक्त का मतलब कौन सा होता है, हम इफ्तारी के पहले तो दुआ करते हैं। इफ्तारी का मतलब जैसे भी सायरन बजा, खजूर मुंह में रखी, रोजा खोलने के वक्त दुआ कबूल होती है। खजूर मुंह में डालते वक्त दुआ कबूल, अल्लाह मेरा ये काम कर ले,
अल्लाह की कसम आपकी दुआ कबूल होगी। मौलाना यूसुफ साहब बिन्नूरी फरमाते हैं, मैं तो रमजान के 30 दिनों में 30 दुआएं लिख देता हूँ, कितने कागज में, कि आज पहले दिन को मुझे इफ्तारी में ये दुआ करनी है, बाकी दुआ पूरे दिन करता हूँ, इफ्तारी में एक तक दुआ, दूसरे दिन ये दुआ, मेरी 30 की 30 दुआएं ईद के चांद के वक्त तक कबूल होती हुई मुझे नजर आती है। पक्की बात है, मेरा अल्लाह दुआ कबूल करता है। आपने एहतिकाफ की हालत में आपने तो अल्लाह को मनाया है, इसलिए माशाल्लाह इस्तेमाई दुआ भी होगी। अल्लाह का हम तमाम की दुआ को कबूल फरमाए, अल्लाह का हमारे अहतिका को कबूल फरमाए, अल्लाह जो हमसे कमी कोताही हुई रब्बुल आलमीन हम सबको माफ कर दे। يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله، بيدك الخير كله، والله المستعان على ما تصفون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الرضا والجنة الفردوس وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من سخطك وغضبك والنار وما قرب إليها من قول أو عمل. اے پیارے اللہ، ان سب کے سارے گناہوں کو معاف فرما دو، بے شک بڑے خطاوار ہیں، بڑے پاپی ہیں، اقراری مجرم ہیں، زندگی تجھے ناراض کرنے میں گزاری ہے، بدن کا روا روا تیری نافرمانی میں ڈوبا ہوا ہے، خون کا قطرہ قطرہ تیری ناراضگی کو لیے ہوئے ہیں، پورے بدن کے بال سے تیری ناراضگی ٹپک رہی ہے۔ پیارے مولا، اپنے گناہوں کی طرف نگاہ جاتی ہے تو اے اللہ دعا کرنے کی ہمت نہیں ہوتی، لیکن جب تیرے قرآن کو کھولتے ہیں اور تیرے قرآن میں تیری مغفرت کے تذکیرے پڑھتے ہیں اور تیری رحمت کے تذکیرے پڑھتے ہیں اور تیرے نبی نے ہمیں تیری مغفرت جو سنائی ہے اور ہم حدیثوں میں جو پڑھتے ہیں، اس کی بنیاد پر ہمیں یقین ہو جاتا ہے کہ ہمارا اللہ تو بڑا معاف کرنے والا ہے۔ اے وحشی کو معاف کرنے والے اللہ، ہمیں معاف فرما دے۔ اے وحشی کے سروں پر رضوانیت کے تاج کو سجانے والے اللہ، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما کر ہمیں اپنے ولایت کے تاج سے نواز دے، ہمیں تقوی کا نور عطا فرما دے، ہمیں صالحین کا نور عطا فرما دے۔ اے اللہ، یہ معتکفین کی برکت سے ہمارے گناہ، ہمارے گھر والوں کے گناہ اور پوری امت مسلمہ کے گناہوں کو معاف فرما دے۔ مولا، یہ بڑا پیارا مجمع ہے، اس مجمع نے تیری نسبت پر اپنی ساری ضرورتوں کو قربان کرتے ہوئے انہوں نے تیرے گھر میں ڈیرے ڈالے ہیں، مولا ان کے ڈیرے ڈالنے کو قبول فرما دے۔ متقیف تو وہ ہوتا ہے جو تجھ سے چمٹ جایا کرتا ہے۔ اے اللہ، یہ پورا مجمع تجھ سے چمٹا ہوا ہے اور بڑی امیدیں لے کر آیا ہے کہ 2022 میں رب کو منا کر رہیں گے۔ اے اللہ، یہ مجمع تجھے منانے آیا ہے، اس مجمع کے رونے دھونے پر تو امت کے لیے ہدایت کی راہوں کو ہموار فرما دے، امت کے مسائل کو حل فرما دے۔ امت جہاں جس لائن سے پریشان حال ہے، ساری پریشانیوں کو محض اپنے فضل و کرم سے دور فرما دے، محض اپنے فضل و کرم سے دور فرما دے۔ اے اللہ، یہ امت کے سروں پر ہاتھ پھیرنے والا کوئی نہیں ہے، بے شک حل المشکلات ذات آپ کی ہیں، دافی البلیات آپ ہیں۔ اے اللہ، امت کے سروں پر جتنے مسائل منڈلا رہے ہیں، اس کو ہٹانے والی ذات آپ کی ہیں۔ اے کریم مولا، کرم کا، عفو کا
आफियत का, सहूलत का, आसानी का मामला फरमा दे। उम्मत की चारों तरफ से मदद फरमा दे, उम्मत की चारों तरफ से मदद फरमा दे। उम्मत के जान की, माल की, इज्जत की, आबरू की, खुसूसन उम्मत के ईमान की हिफाजत फरमा दे, खुसूसन उम्मत के ईमान की हिफाजत फरमा दे। ए अल्लाह हमारी मस्जिदों को आबाद फरमा दो, हमारे मस्जिदों को आबाद फरमा दो, हमारी मस्जिदों को आबाद फरमा दो। ए अल्लाह हमें अपने नेक बंदों में शामिल फरमा ले, हमें अपने नेक बंदों में शामिल फरमा ले। ए अल्लाह हमारी दुआओं को महज अपने फजल व करम जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके तुफैल में कबूल व मंजूर फरमा लो। जज़ल्लाहु अन्न मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिमा वअन सुभान रब्बिल रब्बिल इज्जत अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।